Well, my performance was incredible. I would say that was all the planning of my coach, Jaspal sir, how he planned the peaks and how he planned, okay, now we can rest, now we need to peak. So I would say the planning was his, and I'm so happy that I performed so good in the qualifications. All my matches were great. Just the finals, like, okay, two bronze and one fourth position, could have been a little better, but there's always a scope for improvement and always. Yes, whenever I go in any of my matches, I try to give my best, and I do not like to be like, oh, I will try, I will try. I give everything that I have, my routines, my everything. Like, I will be all in the match, and I will not be like, oh, sixth place is fine for me, seventh place. Although that's in no control, nobody can control that. But I definitely try my best every time, and I think he played well, but of course I'm a little disappointed. He couldn't finish it. Yesterday also he was in a winning position in the first game. Would have probably made a difference yesterday itself. Today also I think after winning the first, he was leading 8-3 in the second. So he's always been a little uncomfortable playing on the faster side, from the faster side, or playing with the wind. So I think he needs to work a little more on that, because even if you've seen his earlier performances, a lot of the times he's played three games, and most of the times when he has lost, even against players where he can beat in two, it's when he's playing with the wind, he's very tentative. He's not very confident. I think that is one area where we need to work. I think that's what happened. He was in the first game. He was very comfortable because he was playing against the wind or on the slower side, and generally Indians are comfortable playing from the slower side. There was quite a bit of drift today, and so when he moved on the other side, he started well, but somewhere I think it is still playing on his mind. And then when he gave away a few points, 2-3 points, when it became 8-6, 8-7, I think suddenly he lost confidence, and I think after that it was. I think he got the confidence, the opponent, because otherwise he was not he was not the normal self, because he was low on confidence. I think when he made it 8-all, that I think there was a change in body language. So if he had probably taken 2-3 more points at that stage, if Lakshya had taken changed, or at 11-3 or 11-4, maybe it could have made a difference. Few areas definitely we need to work on. There's no doubt about that. While we are happy with his performance, I'm a little disappointed that we couldn't get even one medal from badminton. We have, like I said earlier, I think we were contenders. I won't say a definite medalist, but we were contenders for three medals. So at least one I would have been happy. Of course, I'm personally disappointed. नेशनल कैंप्स में जो कोचेज होते हैं, सभी कोच नहीं हैं उसमें, लेकिन कुछ कोचेज हैं जो फेडरेशन के खास हैं, जो खुद शोषण करते हैं, महिला कोचों के साथ में गलत व्यवहार करते हैं, उसकी मैंने आवाज उठाई है इस बार, और उसके बावजूद भी वही चीफ कोच नेशनल कैंप में लगाए गए हैं, और वही कोचिज जो कैंप में लड़कियां होती हैं उनके साथ में बातचीत करवाते हैं लड़कियों की, शोषण करवाने के लिए ही, और अध्यक्ष जी ने खुद पता नहीं कितनी लड़कियों का शोषण किया है आज तक। भगवान की दया से मैं ठीक हूँ, क्योंकि मेरे को तो यकीन भी नहीं था कि टोक्यो के बाद में वो बंदा मेरे को जिंदा रहने भी देगा कि नहीं रहने देगा, इतना टॉर्चर मेरे को मेंटली किया था। ओलंपिक्स के बाद मेरे को बिल्कुल देशद्रोही बना दिया था एक किस्म से फेडरेशन ने। अध्यक्ष जी ने मेरे को बोला कि खोटा सिक्का, आपको भी पता है कि हिंदुस्तान में एक लड़की को खोटा सिक्का बोलना मतलब क्या ही निकाल सकते हो उसका आप। फेडरेशन ने मेरे को कितना मेंटल टॉर्चर किया था, मैं किसको बताऊं। जब मैंने वो आर्टिकल लिखा था, काफी लोगों ने बोला कि ये एक कवर अप करने के लिए, कवर अप नहीं था वो एक रियल स्टोरी थी एक एथलीट की, और हर एक एथलीट को पता है कि हम किस दौर से गुजर रहे हैं। इतना मेंटल टॉर्चर हुई थी कि मैं मरने तक की स्टेज तक चली गई थी, मैं हर दिन खुदकुशी करने की सोच रही थी क्या मैं, अगर मेरे को कुछ हो जाता, मेरी मेरी फैमिली क्या करती, मतलब मेरे बाद कौन जिम्मेदारी लेता इस चीज की। और मैं आज भी बोल रही हूँ, अगर किसी भी खिलाड़ी को कुछ भी होगा रेसलिंग में, तो
प्रेसिडेंट देश जो हमारे रेसलिंग प्रेसिडेंट है वो जिम्मेदार रहेंगे, हमारी फेडरेशन जिम्मेदार उस चीज की। Wrestlers usually participate in a weight category less than their natural weight. It gives them an advantage since they are fighting with less stronger opponents. The process of weight cut prior to the weigh in the morning involves a calculated restriction of food and water, and besides this the athlete needs to sweat, and that sweating is done with sauna and with exercise. Now this weight cut has the benefit of putting you into a lighter weight category, but does cause weakness and energy depletion, and this is counterproductive to participation. So most wrestlers will thereafter go in for some amount of energy restoration with limited water and high energy foods, and these are usually given after the weigh in. The calculation from the nutritionist which is done is athlete specific. And Vinesh's nutritionist felt that the usual amount that she takes is about 1.5 kilograms totally over the day, which gives enough energy for the bouts. Sometimes there's also a factor of a rebound weight gain following competition. Now, Vinesh had 3 bouts, and hence to prevent any dehydration, some amount of water had to be given. We found that her post-participation weight was increased more than normal, and the coach initiated the normal process of weight cut that he has always employed with Vinesh. This is something that's worked with her for a long period of time. He felt confident that this would be achieved, and over the night we went ahead with the weight cut procedure. However, in the morning we found that despite all of our efforts, her weight was 100 grams over her 50 kilogram weight category, and hence she was disqualified. विनेश, अगर तुम्हें लड़ता ना देखा होता जंतर मंतर के मैदानों से लेकर पेरिस के अखाड़ों तक, शायद कभी ना जान पाते ये सोने और चांदी के तमगे कितने बेमानी हैं। इनमें वो चमक कहाँ जो तेरे जज्बे तेरी कुवत में है। तुम्हारी कुश्ती की बात तो खैर क्या ही करें, उसकी दहक तो उस रोज सुजाकी की आंखों में थी, फर्श पर पड़ी उस जापानी छोरी से पूछो बता देगी। शेरनियों दे वजन नहीं गूदे तोला करते हैं। बकवास है वो सारी फिल्मी लाइनें भी जो कहती हैं सिल्वर लाएगी तो भूल दी जाएगी, गोल्ड लावेगी तो मिसाल बन जाएगी। तू बिना गोल्ड और सिल्वर की मिसाल है विनेश। तूने हमें सिखाया सपने कभी उसूलों से बढ़कर नहीं होते। तेरा हौसला तेरी जूझ हम सब ने देखी है, देखे हैं तुझे भस्म करने वाले भी वो दबदबा खोर, मगर ये भूलते हैं तू कोई मामूली चिड़िया नहीं यूनानी परिंदा है। जलेगा खाक होगा फिर उठेगा फिर राख होगा, लेकिन बार बार हर बार सूरज की आंखों में आंख डालकर कहेगा मुझे इंसाफ चाहिए। आज तुझे बहन या बेटी नहीं कहूँगा विनेश, जो मुल्क इंसाफ ना दे सके उसे किसी को अपनी बहन अपनी बेटी कहने का कोई हक नहीं। मगर इतना ज़रूर कहूँगा जो जगह तूने हमारे दिल में बनाई है वो दुनिया के किसी भी पोडियम से कई ऊंची है। चेयर अप चैंपियन, तमगे आते जाते रहेंगे, हमारा असली सोना तो तुम हो। ओलंपिक की शीट में तुम्हारा नाम दर्ज नहीं हुआ तो क्या हो, आने वाली पीढ़ियां याद रखेंगी क्या खूब लड़ी मर्दानी, क्या खूब लड़ी मर्दानी। और मैंने एफर्ट पूरा लगाया अपनी तरफ से, पर वही है कि कुछ कुछ दिक्कतें हैं, कुछ इंजरी की वजह से या कुछ माइंड में जो एक खुल के थ्रो करना चाहिए वो नहीं हो पा रहा था ओलंपिक जैसी जगह पे। फिर भी थ्रो काफ़ी अच्छा लगा है और लगभग सारे ही थ्रो फाउल थे कि थ्रो नपा, तो वही है कि कंडीशन अपने फेवर में नहीं थी, शरीर भी थोड़ा सा जो होना चाहिए फिट वो नहीं था। फिर भी थ्रो से मैं खुश हूँ कि थ्रो फिर भी ठीक निकल गई, पर जब अरशद ने थ्रो लगाई तो सेकंड थ्रो में मेरे दिमाग में वही था, भले ही मैंने अभी तक 90 मीटर क्रॉस नहीं किया और सभी को लगेगा कि मैं ऐसे बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे दिमाग में एक बिलीव था कि मैं आज कर दूँगा, तो आज भी नहीं हुआ। तो अभी वो होना कब है वो देखते हैं, लेकिन कंपटीशन काफ़ी ज़बरदस्त था आज, और ऐसा पहली बार हुआ है जब
अरशद के साथ मैं 2016 से खेल रहा हूँ, हमेशा ऊपर वाले ने अपना साथ दिया है हमेशा। आज पहली बार हुआ है कि अरशद जीता है और स्पोर्ट्स ने हमको ये सिखाया, क्योंकि मैंने जब स्टार्ट किया था तो स्टार्टिंग में वही है, हार के फिर धीरे धीरे जीते, फिर स्टेट में जीते, नेशनल में जीते, फिर इंटरनेशनल तक आए। तो आज शायद अरशद का दिन था और ये हमको एक्सेप्ट करना है। मेरे स्पोर्टिंग करियर में जो आज का दिन है, मतलब कल जो कंपटीशन हुआ, तो ये कहीं ना कहीं मुझे ऐसा बिलीव हो रहा है कि मुझे आगे अच्छा थ्रो करने के लिए प्रेरित करेगी और इसके बाद और ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा मैं। नहीं जान तो बहुत खुश है, हमने तो सिल्वर भी गोल्ड वर्ग लग रहा है, गोल्ड उसका गया, वो भी मारा लड़का जी, मेहनत करके सब जा रहे। थोड़ा दिन खराब, थोड़ा बहुत ज्यादा फुल हो गए, कोई बात नहीं जी, ये तो दिनों हुए हैं बच्चे के, खिलाड़ी के। आप लोग खुश हो? कोई बात ना, खुश है जमा, पूरे खुश है। पिछली बार आ रहा था उसका फेवरेट खाना बनाया था। हाँ जी, फेवरेट खाना जरूर बनाएंगे, आओगे जी तो फेवरेट जरूर बनाएंगे। हर किसी दिन किसी एथलीट का दिन होता है, आज अरशद का दिन था। कभी जब बात करें टोक्यो की और बुडापेस्ट की, वहाँ पे अपना दिन था, या एशियन गेम्स में अपना दिन था। नहीं बेटा, वो भी मेरे बेटे अरशद नदीम का भी दोस्त भी है और भाई भी है, ते वो हार जीत तो अपने किस्मत की होती है, और वो भी मेरा बेटा है, इंशाल्लाह ताला केंदे हंदे उसनु भी कामयाब करे अलमिया, उसनु भी मेडल जीतन की तफीक देगा। और दोने भाई से उन्होंने भी दोस्त भी थे, और मैं उसके लिए भी दुआ करती हूँ। और मेरा